नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर उत्तम अग्रवाल है। मैं एक ईएनटी और स्लीप एपनिया सर्जन हूँ जो कि बेलव्यू क्लिनिक और ऑरेंज डेंटल एंड ईएनटी केयर सेंटर में काम करता हूँ। हर साल हम लोग एक वर्ल्ड स्लीप डे बनाते हैं। ये वर्ल्ड स्लीप डे एक एनुअल इवेंट है जो कि वर्ल्ड स्लीप सोसाइटी के द्वारा नियमित किया जाता है। इस डे का मेन उद्देश्य स्लीप रिलेटेड अवेयरनेस क्रिएट करना है कि हमारी नींद के साथ क्या क्या बीमारी हो सकती है, क्या क्या डिजीज़ हो सकती है, उसका कैसे रोकथाम किया जाए, उसको कैसे प्रिवेंट या ट्रीट किया जाए। क्या आप जानते हैं करीबन 90 से ज़्यादा स्लीप डिसऑर्डर्स हैं, जिसमें से सबसे कॉमन जो हम जानते हैं अनिद्रा या इंसोम्निया। इसके अलावा ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जहाँ पे नींद में सांस का रुकना, पेशेंट सांस ले नहीं पाता है, ऑक्सीजन ड्रॉप करता है, नींद टूटती है और ये सिलसिला रात में कई बार चलता रहता है। इसके परिणाम स्वरूप दिन में पेशेंट को बहुत नींद आना, थकावट लगना, टायर्डनेस लगना, ओबेसिटी करना वगैरह वगैरह होता है। ये सारी बीमारी का रोकथाम किया जा सकता है अगर हम स्लीप से रिलेटेड अवेयरनेस जानें कि बीमारी कैसे आती है, इसको रोकथाम के लिए क्या कर सकते हैं। स्लीप एपनिया के बारे में मैं बोलना चाहूँगा, ये घातक रोग है। अगर इसको सही समय में पकड़ा जाए या ट्रीट किया जाए तो हम बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। शुगर, प्रेशर, हार्ट अटैक नींद में, स्ट्रोक होना, उच्च रक्तचाप जो मैं बताया, हाइपरटेंशन, ओबेसिटी, मूड चेंजेस, लॉस ऑफ लिबिडो, पुअर कंसंट्रेशन, ये सारी इस बीमारी के लक्षण हैं। अगर किसी इंसान को बहुत तेज़ खर्राटे आते हैं और वो नींद में कभी कभी चोक्ड हो जाता है और अचानक उठ के बोलता है कि मैं सांस ले नहीं पा रहा था, या दिन में मुझे बहुत नींद आती है, मैं थका थका फील करता हूँ, ये स्लीप एपनिया के लक्षण हैं। अगर आपको ऐसा कोई भी लक्षण महसूस हो, आप ज़रूर से अपने निकटतम स्लीप एपनिया सर्जन या स्लीप स्पेशलिस्ट से कंसल्ट करें। हम इस बीमारी को सही तरीके से इन्वेस्टिगेट करके, प्रिवेंट करके ट्रीट कर सकते हैं। धन्यवाद।